जंगल के किनारे एक बड़ा पाइथन रोज शिकार करता था। छोटे जानवर उसके नाम से ही कांप जाते थे। एक दिन एक छोटी सी चिड़िया ने कहा, डर से जंगल नहीं बचेगा, सोच से बचेगा। सुबह पाइथन ने तालाब के पास अपना मुंह खोला शिकार के इंतजार में। चिड़िया ऊपर से उड़कर आई और पाइथन के मुंह के पास मक्खियों का झुंड छोड़ा। पाइथन ने घबराकर झटक दिया और उसका मुंह एक तेज कांटेदार झाड़ी में अटक गया। वो जितना निकालने की कोशिश करता उतना ही झाड़ी और घुस जाती। चिड़िया चुपचाप बोलती है, बड़े लोग गलती से नहीं घमंड से गिरते हैं। अगली सुबह पाइथन चला गया और जंगल में पहली बार शांति थी। ताकत वक्त बनाती है, दिमाग जीत दिलाता है।